अस- अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है दोस्तों। आज हमारे पास एक वीगो टेल मोबाइल है। इसका साउंड प्रॉब्लम मसला है, साउंड प्रॉब्लम। तो इसका ऐसे भी हमने चेंज किया था तो इससे भी नहीं चला था, क्योंकि मेन ऐसे के पॉइंट जो है ना वो डैमेज हो गए हैं। तो इसलिए हमने यहाँ स्पीकर वगैरह चेक किया, स्पीकर न्यू लगाया तो नहीं चला। तो इसका हम आपको बेहतरीन आसान हल बताएंगे। तो इसका ये वीगो टेल मोबाइल है i550, i700, i800। तो इसकी आप पतरी भी रिमूव करके इस तरह से भी, इस तरह भी कनेक्शन लगा सकते हैं। तो इसका आसान आप फार्मूला ये है कि हल ये है कि इसका ना फ्रंट साइड वाला जो कीपैड है, कीपैड ओपन करके जो बटन 8 वाले बटन 1 2 3 4 ये सब बटन निकाल के जो 8 वाला बटन है इसके साथ 2 पॉइंट हैं जंपर आपको नज़र आ रहे होंगे, तो छोटे छोटे पॉइंट इसे आपने कंटिन्यूटी लगा के डायरेक्ट इस तरफ लगा देनी है। मेन स्पीकर की तरफ इससे लगा दें, या इस जगह से पॉइंट लेकर सीधा इस तरफ भी लगा सकते हैं, इधर भी लगा सकते हैं तो इधर भी लगा सकते हैं। ये एक पॉइंट छोड़ के पहला 2 छोटे स्पीकर के हैं, फिर 2 बड़े स्पीकर के हैं, इस तरफ भी अब लगा सकते हैं। तो बेहतर है कि उस तरफ फ्रंट सर्किट की तरह लगा दें। तो इस तरह आपको समझ ना आए तो आप सीधे इस तरफ लगा सकते हैं, फ्रंट की तरफ। ठीक है, हम आपको चेक कराएंगे। ये देखो, ये हमने वीवो टेल बैग की बैटरी और लगा दी है। तो हम आपको ये चेक कराएंगे साउंड आई है या नहीं। हम ये ऑन कर रहे हैं, ये ऑन हो गया है मोबाइल। ये वही वीवो टेल, ठीक हो गया। बहुत ज़बरदस्त इसका फार्मूला है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें।